नमस्कार दोस्तों। एक बहुत ही कॉमन समस्या हमें देखने को और सुनने को मिल रही है। बहुत सारे लोग हमारे पास आते हैं, बहुत सारे लोग कमेंट में बताते हैं कि उनको चक्करों की समस्या रहती है। यानी उनको चक्कर बहुत आते हैं करवट लेते हुए, उठते बैठते हुए। कई बार बताते हैं कि वो कहीं ट्रेवलिंग कर रहे होते हैं, रास्ते में जा रहे होते हैं, तो उनको चक्कर आने लग जाते हैं। आज मैं आपको 2 से 3 पॉइंट आपके साथ शेयर करूंगा जो आपको चक्करों के अंदर काफी ज्यादा लाभ देते हैं। जिनको चक्कर आते हैं, कान के अंदर प्रॉब्लम होती है, उसमें आप ये वाले जो पॉइंट बताऊंगा इससे लाभ मिलेगा। सबसे पहले समझना जरूरी है कि चक्कर आने के कौन कौन से कारण होते हैं, क्योंकि दोस्तों अगर आपको किसी भी बीमारी की जड़ पता लग जाए तो उसका इलाज संभव है। अगर आप किसी की जड़ पता नहीं कर पाते तो कभी भी प्रॉपर इलाज नहीं होता। तो सबसे पहले आप समझ लीजिए कि चक्कर आते क्यों हैं, कौन कौन सी वजहें हैं जिनसे चक्कर आते हैं। सबसे पहले हमारे सर्वाइकल जो स्पाइन होती है, ये ऊपर वाली जो हड्डियां होती हैं, इनके अंदर कोई गड़बड़ी हो जाए तो हमें चक्कर आने लग जाते हैं। दूसरी बड़ी वजह होती है कान के अंदर जो फ्लूइड होता है वो कम या ज्यादा हो जाए तो भी चक्कर आते हैं। तीसरी सबसे बड़ी वजह होती है जिनका ब्लड प्रेशर लो रहता है उनको भी चक्कर आते हैं। चौथी, जिनको गैस बहुत ज्यादा बने और सर पर चढ़ जाए तो भी चक्कर आते हैं। यानी आप बड़ी बड़ी वजहों को देखेंगे तो ये 3 से 4 वजह हैं जिसके कारण चक्कर आते हैं। अब जिस वजह से चक्कर आते हैं हम उसका इलाज करते हैं। अगर किसी को गैस के कारण चक्कर आ रहे हैं तो उसको पेट के जो ट्रीटमेंट होते हैं हमारे, उनको किया जाता है, जिससे उनको चक्कर आना बंद हो जाता है। अगर उसके कारण चक्कर नहीं है तो कान की जो प्रॉब्लम रहती है उसके कारण चक्कर आते हैं। कान की प्रॉब्लम के लिए एक छोटा सा पॉइंट आपके साथ शेयर करूंगा। पहले मैं वजहों को बताता हूं, बाद में जो पॉइंट होंगे उनको शेयर करूंगा। तीसरी, आपको सर्वाइकल रहता है तो सर्वाइकल के कारण भी चक्कर आते हैं, तो उसका भी ट्रीटमेंट हमारे यहाँ पे किया जाता है। जिनको सर्वाइकल है और उससे चक्कर आ रहे हैं तो उसको 5 से 10 दिनों के अंदर हम एकदम परमानेंट ठीक कर देते हैं। अब हम बात करेंगे कि कौन से ऐसे पॉइंट होते हैं जिसको आप घर पे रह के भी कर सकते हो और उससे उतना ही लाभ आपको मिलेगा। तो पहला पॉइंट आपका कान का सुन लीजिए, क्योंकि कान का पॉइंट आप खुद अपने आप कर पाओगे। गर्दन का ट्रीटमेंट आप नहीं कर सकते, उसके लिए आपको हमारे सेंटर पर विजिट करना पड़ेगा। लेकिन कान के जो पॉइंट होते हैं उनको आप खुद कर सकते हो, और 1-2 पॉइंट और होते हैं जो आप खुद कर पाओगे, जो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। कान के लिए आपका ये जो कान होता है इसको आप इस तरह से दोनों हाथों को लें और इस तरह से आप 10 से 12 बार घिसाई करें। ऐसे आगे की तरफ से पीछे की तरफ 10 से 12 बार घिसाई करें, और यहां से लेके इस पे कान की जो ये होती है इस सतह पे आप 10 से 12 बार ऊपर से नीचे घिसाई करें। इसी तरह कान के पीछे से 10 से 12 बार आप ऊपर से नीचे तक घिसाई करें, और लास्ट में आके अपने कान से ऐसे वैक्यूम बना के बाहर की तरफ खींचे। ये बहुत ही अच्छा पॉइंट है। जिनको कान से कम सुनाई देता है, कान से आवाजें आती हैं या कान के कारण चक्कर आते हैं, किसी भी वजह को ये वाला पॉइंट जड़ से ठीक कर देता है। अब हम सीखेंगे दूसरा पॉइंट। जिनको चक्कर आते हैं और इंस्टेंट रिलीफ चाहिए उनके लिए ये वाला पॉइंट बहुत ही अच्छा काम करता है। ये पॉइंट आपका गर्दन के साइडों में इस तरफ, यानी कान के पीछे, ये दोनों तरफ ये जो नसें होती हैं हमारी, जो गुच्छा होता है नसों का, इस पे आपको वो ट्रीटमेंट करता है। ये बिल्कुल प्योर साइंटिफिक ट्रीटमेंट है। इसका आपको साइड इफेक्ट कभी नहीं होगा, सिर्फ फायदा होगा। जिसको प्रॉब्लम रहती है वो करे और मुझे कमेंट के अंदर बताए कि उसको इस चीज का लाभ मिला। करना क्या है, आप इन जगहों पे ऊपर से नीचे, कान के जस्ट नीचे से शुरू करना है, और चाहे तो आप कोई पाउडर इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि आप इस तरह से ऊपर से नीचे घिसेंगे जिससे आपकी स्किन जो है ना घिसे। कोई भी पाउडर लगा लीजिए। इसमें आपको ऊपर से नीचे शुरुआत करनी है लेफ्ट साइड से, यानी कान जो हमारा लेफ्ट कान होता है उसके जस्ट इधर से शुरुआत करनी है, यानी 24 बार ऊपर से नीचे की तरफ आपको खींचना है। जैसे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24,
लेफ्ट साइड पहले, राइट साइड बाद में, फिर से 24। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 22 23 24। यानी लेफ्ट साइड पहले, राइट साइड बाद में 24 बार आपको ऊपर से नीचे तक करना है। 1 मिनट का गैप देके फिर से ये 24 बार लेफ्ट, 24 बार राइट, इस तरह से आपको करना है। आप ऐसे करोगे, जिसको चक्कर आते हैं इंस्टेंट रिलीफ मिलेगा, तुरंत ही रिलीफ मिलेगा, कोई दवाई खाने की आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जिसको भी चक्कर आते हैं वो ये पॉइंट करे और देखे, अगर उसको लाभ होता है तो इस वीडियो को दूसरे लोगों तक भी शेयर करो, जिससे सबको फायदा हो। दवाई नहीं लगती, बिना दवाई के ठीक होते हैं। कोई किसी तरह का इधर उधर का तामझाम नहीं चाहिए। आप जहां हो वहीं ये ट्रीटमेंट कर सकते हो। कई बार क्या होता है, रास्ते में देखा होगा कईयों को चक्कर आ जाते हैं और गिर जाते हैं, आप उनका भी इलाज कर सकते हो। इस तरह से ये पॉइंट जो है बहुत अच्छा काम करता है। दूसरों को शेयर भी करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। अच्छा लगे वीडियो को लाइक करो।